ये फ्रिज है 4 डोर, KCN 463 HGH का प्लस टेम्परेचर रहता है। इसके अंदर गैस की प्रॉब्लम थी। अब हम इसकी लीकेज चेक करेंगे, इसमें लीकेज है कहाँ से। ये जैसे इसका डैमेज हुआ पड़ा है, यहाँ से भी लीक हो सकती है। थोड़ा पानी, ये कैपिलरी है, लीक तो नहीं है। बहुत बारीक से देखना पड़ेगा लीकेज।